जब मांगो तो अल्लाह से मांगो, जब मदद के लिए पुकारो तो अल्लाह को पुकारो। याद रख, सारी दुनिया तुझे नफा देना चाहे, जितना अल्लाह पहुंचाएगा नफा उतना ही मिलेगा, उससे ज्यादा नहीं। तो सारी दुनिया तुम्हें नुकसान पहुंचाना चाहे, सिवाय उस नुकसान के तुम्हें कोई नुकसान पहुंच नहीं सकता जो अल्लाह ने तेरे लिए लिखा।